तोता और उसका बच्चा रेगिस्तान में घर बनाते हैं। तोते का बच्चा दूर से बतली में पानी लाता है और बड़ा तोता भी सर पे ईंटें रख के लाता है और कुछ दिन में घर बन के तैयार हो जाता है। बड़ा तोता खाना और पानी लेने जाता है और छोटा बच्चा तोता घर पे सो रहा होता है और तभी कुछ जंगली हाथी वहां आते हैं और घर को तोड़ देते हैं और तोते का बच्चा घर में दब के मर जाता है। फिर बड़ा तोता आता है और रोने लगता है और कहता है किसी ने इसको लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं